दोस्तों, दिसंबर का महीना चालू हो गया और आपके लिए एक नुस्खा बता रहा हूँ घर का। आप बिल्कुल कीजिए और बिल्कुल आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। करना क्या है, उबलते पानी में कुछ पत्ते तुलसी के, थोड़ी सी अदरक कुटी हुई, काली मिर्च, लौंग, इन सबको पका लो हल्का सा और एक काढ़ा बना लो चाय की तरह। और भाई साहब, सर्दी का नामो निशान मिट जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया कर देगा। किसी भी टाइम पी लो, ऐसा नहीं है खाली पेट ही पीना, किसी भी टाइम पी लो इसे।